तो ओवर द इयर्स यू बिकम दैट कैरेक्टर फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. जो मैंने बॉलीवुड में जाके आपने अक्षय कुमार के साथ भी काम किया जी है, प्रियंका चोपड़ा, सलमान खान या डायरेक्टर्स में एमके रैना एट्सेट्रा एट्सेट्रा, जी मणि रत्नम सर, तो जी तो इनमें से सबसे अच्छा किसके साथ काम करना लगा आपको? वन साइड टू द अदर साइड ऑफ द पूल एट दैट टू इन द डीप, और 10 मिनट पहले उसे स्विमिंग नहीं आती थी. कई सारे कश्मीर में भी आपने देखे होंगे, मैनी पीपल में है अप्रोच यू कि हाँ हम भी जाना चाहते हैं, हम भी बिल्कुल. वो हीरो बनना चाहते हैं हाँ, जो हम इंस्टाग्राम स्कूल फुल से ऑफ मैसेजेस, हाँ इंस्टाग्राम जो एट स्कूल स्पीच. में हम बताते थे हीरो बनना है, तो कई सारे लोग ऐसे होंगे, उनको किन चीज़ों पे फोकस करने की ज़रूरत है एंड हाउ दे कैन चूज दिस एज ए करियर? इफ यू डोंट इवॉल्व, इफ यू डोंट लर्न, देन यू वॉन्ट बी एबल टू डू दैट. इट्स नॉट अ फॉर्मूला. यू नो, केसरी की वजह से फ्रेटर्निटी के अंदर काफ़ी लोगों ने पहचाना, बजरंगी बाजान ने आम पहचान दी. आई थिंक वी शुड स्टार्ट हाउ मीर सरवर इज ए रेप्यूटेड एंड वेल नोन एक्टर इन द बॉलीवुड दीज डेज, हाउ ही स्टार्ट हिज करियर इन टू द बॉलीवुड? एज अर्लियर आई हैव हर्ड दैट यू वर इंजीनियरिंग स्टूडेंट एंड Correct, यू that's right, पास that's right. दिस, तो वट मेड यू टू गो इन टू दिस फील्ड? Well, it's actually a long story because this was actually I never knew that I'll be an actor or a filmmaker. But it happened, you know, not abruptly though, but over the years it became my path. You know, it was I actually when initially I actually started off as a sportsman, martial arts national medalist. I was in kickboxing, taekwondo, wushu, and my initial target was to get some medal, get some categories in sports categories, and get a government job. That is what my initial target was. And after completing my education in Delhi, I got exposed to modeling field. So I thought, let me give it a try for some time. For some time, I won't take it as a career as such. But while doing modeling, I felt good about it. No, it's always good to see yourself on screen. And while doing modeling, I was, you know, very passionate about acting. I thought, like, you know, I want to learn something more about, you know, acting and all, because I didn't have time to join some institute for 3 years, whether it was NSD or FTI. Satyajit Ray Film Institute. So I thought, like, let me learn on the job, on the field. And I did my first play in the year 2002, Julius Caesar Ke Aakhri Saat Din with Mr. Bobby Bose. And by that time in Kashmir, there was a list, you know, and where I had to just submit my documents for the same. It was SRO, I think 349 or something else. And three of my colleagues from Jammu filled the forms, and they are still working under that particular, you know, government jobs they're doing. And I was the only one who did not do that job. And my relatives, my colleagues and coaches, they were very angry, like, you know, how could you not do a government job and you choose something which is completely uncertain? But I don't know, that was, as they say, it's in the destiny. You know, I didn't know whether I'll succeed in this field or not, but I somehow felt I should give it a try rather than having that regret. I could have done it one Do month, one more you year. remember when I was a student, every second child would say मुझे हीरो बनना है, तो कहीं आपको भी उसी चीज से मोटिवेट तो नहीं किया, नहीं आपको भी नहीं हीरो बनना है? एक्चुअली आई नेवर थॉट लाइक आई विल बी एन एक्टर. मुझे नहीं, एज आई अगेन सेड, लाइक माय इनिशियल टारगेट वाज टू बी अ स्पोर्ट्समैन, गेट अ गवर्नमेंट जॉब एंड सिंपली गेट सेटल्ड. दैट इज व्हाट इट वाज. एंड ओवर द इयर्स इट्स ऑलवेज गुड, यू नो, इट्स अ गुड फीलिंग व्हेन यू सी योरसेल्फ ऑन स्क्रीन. इट गिव्स यू डिफरेंट हाई ऑल टुगेदर, एंड एवरी अदर पर्सन वॉन्ट्स टू बी एन एक्टर. बट one thing which we don't look at is, besides our looks, there are many aspects which we need to work on, and we forget that. And if you forget that, if you don't work on that, then there are less opportunities for the person. So important aspect is that, you know, every profession needs training. Whatever you do in life, whichever profession you take, there's a particular you have to study for years. For if you are a doctor, engineer, you're a CA, you're doing MBA, whatever you're doing, you have to go through a proper education and training for the same. And as far as this is concerned, as Nasir Saab says,
entire lifetime you're is talking less. About Nasiruddin Shah. Nasiruddin Shah. Okay. He said recently, you know, there are people like who come to me and say like, we have done a training of 3 years, 2 years, 5 years. So, like, if you are willing to give your entire life, then choose this as a profession, because this is a learning. Throughout the life, you keep learning. Every project is different. Every character is different. You have to observe from, you know, whatever has writer has written. Mm-hmm. You have to contribute as an actor to the same script, to the same dialogue. If you don't evolve, if you don't learn, then you won't be able to do that. It's not a formula, you mm-hmm. know, A plus B, whatever. It's mm-hmm. not that formula. It is something which is about emotions, and mm-hmm. emotions and techniques does change. Over the years, acting style has changed. I remember my childhood day films, they were like very loud and larger than life. Nowadays, films are very subtle. Acting has also completely changed. Because if I change, you move my hands like this, the way I'm moving right now, it won't be accepted. You know, it has to be, look, people are going for, like, they keep it very subtle and underplay. That is more about mm-hmm. the world cinema and Hollywood influence, which is come here. And that's how it is. You have worked with Salman Khan. जैसे सलमान खान का नाम सुनते ही कश्मीरी सोचते हैं कि ही इज ए मुस्लिम ही मस्ट बी वेरी काइंड टुवर्ड्स द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर स्पेशली एंड मुस्लिम्स ऑफ कश्मीर रीजन ऑन स्क्रीन वी हैव सीन हिम बड़ा अच्छा कर रहे हैं बड़े काइंड दिख रहे हैं लेकिन आपने उसके साथ बजरंगी बाजान में काम किया यू एंड मुनीज पापा राइट तो कैसा है बैक द स्क्रीन कैसे हैं सलमान खान और उनके साथ काम करने का कैसा नहीं अच्छा एक्सपीरियंस रहा उनके साथ काम करके बिकॉज जैसे उनकी इमेज है ही इज़ वेरी जनरस दैट इज़ ट्रू और बजरंगी बाजान के शूट के बाद भी हमने काफ़ी सारे डिस्कशंस भी किए थे हमने इस फिल्म के प्रीमियर पे मुलाकात हुई हमारी काफ़ी डिस्कशंस वहाँ पे हुए इंटरव्यूज़ में रहे और इनफैक्ट जो फिल्म की पार्टी थी उनके फार्म हाउस पर हुई थी तो वहाँ पर उनसे मुलाकात हुई मेरा ये खुद का ऑब्जर्वेशन है कि दिल से जिसको बच्चा कहते हैं ही इज़ अ चाइल्ड एट हार्ट वेरी फन लविंग गाय वेरी हेल्पफुल पर्सन अच्छा इसमें ये ज़रूरी नहीं कि बिकॉज सी देयर आर मेनी पीपल हु हैव अप्रोच मी हमें सलमान खान से मिलाओ हमें बिकॉज एज ही इज़ जनरस एंड ही रन सम एनजीओज एंड ऑल आई एम इन फैक्ट ही हैज सपोर्टेड सम फैमिलीज इन अनंतनाग एग्जैक्टली काफ़ी फैमिलीज की सपोर्ट भी की है उन्होंने विच इज़ देयर ही इज़ ही डज दैट काफ़ी जगहों पे उन्होंने ऐसा किया होगा बट बिसाइड्स दैट ऑल्सो ही आई फाउंड हिम वेरी यू नो गुड एट हार्ट पर्सन और दिलफर और उनके आसपास एक अलग एनर्जी रहती है आई रिमेंबर लाइक हमारे एक एडी थे उनको 5 मिनट 10 मिनट में उन्होंने स्विमिंग सिखाई बिकॉज फॉर दैट पर्टिकुलर असिस्टेंट डायरेक्टर इज लाइक सलमान खान इज टीचिंग हिम समथिंग दैट गेव हिम अ कम्प्लीट डिफरेंट मोटिवेशन ऑल टुगेदर एंड विद इन 10 मिनट्स ही वॉज एबल टू गो फ्रॉम वन साइड to the other side of the pool at that too in the deep 10 minute pehle usse swimming nahi aati thi and he's good like agar overall dekha jaye to kafi sare logon ka apna apna perception hota hai about a person like, you know every person is different he's a big star of course no doubt about it he's now if you start intervening and interfering in personal space then of course a person will react so in that case like mujhe to unke sath kaam karke bada acha laga seekhne ko mila and he has his own way of handling things so bada acha ye bhi bataya ja raha hai na ki bollywood mein jo log bahar se aate hain they do not get space easily and you are one of the person who came from bahar se aaye hue ho and you got the space you got your debut in bollywood in bajrangi bajan such a blockbuster movie so dekhiye aisa hai ki how would you like to react to this thing that is true dekhiye aapka kehna bilkul sahi hai ki see we are not star sons ke hame ji pehle hi announcement ho gayi hai now is being launched by abc banner or something like that for people like us we just need to work on our skills first of all as I can say बजरंगी बाजान 2015 में रिलीज़ हुई 14 में शूट हुआ उससे पहले मैंने उन्हीं कबीर सर की ही फिल्म की थी फैंटम डेड वाला ग्रैंडसन्स की दैट वाज माय फर्स्ट बॉलीवुड फिल्म इन दैट इन दैट केस लेकिन वो भी मुझे 14 साल के जर्नी के बाद मिली वहाँ तक पहुँचने में भी मुझे बहुत सीखना पड़ा टाइम लगा आई डिडंट नो एनीथिंग अबाउट फिल्म इंडस्ट्री आई डिडंट नो एनीथिंग अबाउट एक्टिंग आई डिडंट नो अबाउट किससे कैसे पेश आना है किससे मिलना है आई डिडंट नो अबाउट इट But it was that process which taught me how to go about it. It means, you know, मैं जो पहले स्पोर्ट्स मैन था तो स्पोर्ट्स के सिलसिले में हमने काफ़ी ट्रैवलिंग की तो आई वन थिंग विच आई हैव लर्न वॉज टू हाउ टू हैंडल हाउ टू इंटरैक्ट विद पीपल हाउ टू अंडरस्टैंड चीज़ों के बारे में काफ़ी सीखने को वहाँ से मिला देन आई स्विच टू मॉडलिंग तो मॉडलिंग्स में काफ़ी चीज़ों का एक्सपोजर मिला कॉन्फिडेंस आई थोड़ा सा अर्निंग भी शुरू हुई
theater was again no money, but that was something which was like a turning point for me as an actor, as a complete person. That has changed my entire personality also. थिएटर की वजह से मेरी ज़बान काफ़ी हद तक साफ हुई, बिकॉज मेरा रेट ऑफ स्पीच वॉज वेरी वेरी फास्ट एंड आई वॉज नो वेन आई यूज टू टॉक और कम्यूट इट वॉज वेरी अनक्लियर. थिएटर की एक्सरसाइजेस की वजह से, रिहर्सल्स की वजह से काफ़ी सारा बदलाव मेरे मुझ में आया. और बिकॉज ऑफ माई स्पोर्ट्स बैकग्राउंड माई बॉडी लैंग्वेज वॉज डिफरेंट, विच हेल्प मी इन मॉडलिंग, विच हेल्प मी इन थिएटर. Or collectively over the years, I kept on learning one thing or the other from one field or from one person, from one job, from one play, from one ad. कहीं ना कहीं subconscious mind में वो store रहा और कहीं ना कहीं वो अभी भी काम आ रही है. अगर मैं आज ये बोलूँ कि I know many things, तो that's okay. But there are many more things which I have to learn. बिकॉज ये होता है कि आधा ग्लास भरा है आधा खाली है, वो भी भरना भी नहीं चाहिए. इफ द डे आई से कि मुझे सब आता है, दैट इज द एंड ऑफ लर्निंग, देर इज नो ग्रोथ आफ्टर दैट. तो हमेशा ये दिमाग में रखना चाहिए कि आपको थोड़ा आता है, और थोड़ा आना भी ये नहीं कि आपको कुछ नहीं आता है. दैट मीन्स यू आर अंडर एस्टिमेटिंग योर सेल्फ. अंडर कॉन्फिडेंस भी गलत है और ओवर कॉन्फिडेंस भी गलत है. इतना होना चाहिए कि यस आई डू नो सम थिंग्स, लेकिन हाँ बहुत सीखने की गुंजाइश है. और जिस दिन आपने ये अप्रोच रखा लाइफ में, एंड यू विल कीप ऑन लर्निंग. और कोई भी लोग, जब भी कोई बंदा आता है कि आपको क्रिटिसाइज़ करता है किसी चीज़ के बारे में, खामियां निकालता है, सो लिसन कीनली, व्हाट इज़ ही एक्चुअली, व्हाट इज़ हिज पॉइंट ऑफ व्यू. वो गलत भी हो फिर भी सुनो, हो सकता है उसकी बिकॉज ही इज़ एन ऑडियंस, ही और शी हूएवर पॉइंट्स आउट थिंग्स टू यू. तो उसमें ये है कि उसमें भी अगर आपको सीखने की गुंजाइश हो तो सीखो. दैट इज़ आपका क्रिटिसिज्म ज़्यादा सीरियसली लेना चाहिए तारीफ से, क्योंकि हर कोई, अगर आपके दोस्त रिश्तेदार, तो हमेशा तारीफ ही करेंगे, तो दे विल नेवर से रॉन्ग अबाउट यू. बट इफ समबडी इज गिविंग यू एन ऑनेस्ट फीडबैक अबाउट समथिंग, लिसन टू द सेम, उससे आपकी ग्रोथ हो सकती है. कमिंग बैक टू बजरंगी भाईजान, यस यस, आई नो यू एज ए पाकिस्तानी पर्सन, फादर ऑफ मुन्नी, और एंड सलमान खान एज एन इंडियन जनरस गाय हु ब्रिंग्स बैक दैट मुन्नी टू पाकिस्तान एंड rejoins her with her family, और ये जो feelings होती है, does these feelings stay with you off the screen as well? Do you feel जैसे आप पाकिस्तानी थे and Indian guy supported you in reuniting your daughter with you, तो ये कैसी feelings रहती है, और क्या ये feelings screen के बाद भी आपके साथ रहती है या नहीं? नहीं देखिए, इसका एक प्रोसेस रहता है. लोग समझते हैं कि कितने अच्छे इंडियंस हैं. हाँ नहीं, एक पाकिस्तान की बेटी को वापस कर दिया. देखिए, हर किसी का देखने का अलग अलग नज़रिया होता है. ऑडियंस के भी अलग अलग कैटेगरीज हैं. काफ़ी सारे ऐसे होते हैं कि लाइक हु आर डाई हार्ड फैंस एंड दे विल नेवर गो बियॉन्ड बिहाइंड द लॉजिक, कि लॉजिक है कि नहीं है. दे विल जस्ट सी सलमान खान फिल्म, वट एवर ही डज हिज, they'll just whistle and they'll just clap for the same. They will not go after the logic. Right. दूसरी audience ये है कि like they'll keep watch the film. हाँ नहीं, इसमें ये चीज़ सही नहीं है, ये logical नहीं है. उनका देखने का नज़रिया अलग है. And there are people like who don't like him. Film अगर अच्छी भी है, they will still talk negative about certain things. So as far as me as an actor is concerned, over the years, पहले ये था कि उसका असर रहता है थिएटर का ज़्यादा रहता है, क्योंकि थिएटर में ये रहता है कि लाइक यू प्रैक्टिस एंड रिहर्स फॉर दैट कैरेक्टर फॉर मंथ्स. तो ओवर द इयर्स यू बिकम दैट कैरेक्टर फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. जो मैंने काफ़ी रोमन शेक्सपियर के प्लेस, बाकी हिंदी प्लेस, इंग्लिश प्लेस, कश्मीरी प्लेस किए हैं, तो थिएटर आपके साथ ज़्यादा रहता है बजाय फिल्मों के. फिल्मों का ये है कि लाइक यू गेट दैट सीन ऑन द सेट, यू जस्ट हैव टू रिहर्स दैट. फॉर एज फार एज द कैरेक्टर इज कंसर्न, मेरा खुद का तरीका ये है कि इट्स नॉट लाइक यू नो कम्प्लीटली चेंज योर लाइफ स्टाइल एंड बिकम दैट पर्सन. दैट इज मैथड, एंड फॉर दैट येस ऑफकोर्स दैट इज़ वन वे ऑफ डूइंग इट. लेकिन मेरा ये है कि लाइक आफ्टर एक्शन एंड बिफोर एक्शन आई एम मी, आफ्टर एक्शन टिल कट आई एम द कैरेक्टर, एंड आफ्टर कट आई हैव टू बी माई सेल्फ. अदरवाइज नो, ऑफकोर्स वाइल इन कैरेक्टर आई एम मीर सर्वर, मोहम्मद सर्वर मीर, दैट इज़ मी. 25% or 50% of the character is me. I cannot change that fact. No matter how different an actor is, they are themselves while playing such characters, any character they are playing. And after, you know, you cut, you have to come back to reality. Otherwise, if it is just
as what happened with Dilip Saab was, he was a tragic hero, tragic king. Mm-hmm. And psychiatrists did suggest him could do some light-hearted roles. That's how he started doing these comedy films, Ram Aur Shyam, etc., etc. Because he was so much into the same, his life and his personality, and his he was looking, kind of depressed because of portraying such depressing characters. Or luckily, aajkal yeh hai ki like things are not that intense, and it doesn't take that many years to complete a film nowadays. So it's in months we complete a film. So hamari involvement bhi utni zyada nahi hoti. But yes, to be authentic, you need to understand the character. You need to be there as Meer Sarwar. What I will do in that particular circumstances, and what actor, what writer has written. Am I doing justice to that? What director wants? Am I doing justice to that? And what is my contribution as an actor to the character? आपने बॉलीवुड में जाके आपने अक्षय कुमार के साथ भी काम किया है, प्रियंका चोपड़ा, सलमान खान या डायरेक्टर्स में एमके रैना एटसेट्रा एटसेट्रा जी मनी रत्नम सर जी, तो इनमें से सबसे अच्छा किसके साथ काम करना लगा आपको? सबके साथ अच्छा करने का काम है, सबके साथ लेगेसी क्या होता है, कुछ इवेंट्स ऐसे हैं जो यादगार है, जब किसी से काम किया, कुछ यादगार इवेंट्स भी नहीं, हर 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 क्या होता है कि लाइक डू यू रिमेंबर एनी ऑफ द इवेंट यू वांट टू शेयर विद द ऑडियंस, इज देयर एनीवन? देयर आर मेनी, यस सर, देयर आर मेनी इवेंट्स व्हेन यू फील गुड. आई रिमेंबर वी वर शूटिंग फॉर धूम, डिशुम इन मोरक्को. मोरक्को में एक सीक्वेंस है डिशुम, जिन्होंने देखी है. आई हैड अ डबल रोल इन द फिल्म, और फिल्म के अंदर एक सीन है, उसके बाद कट टू 3 seconds का गैप एंड देयर इज अनदर सीन. इन फिल्म दीज आर टू डिफरेंट कैरेक्टर्स, बट इन रियलिटी दैट वाज मी ओनली. ओके, पहले हमने दोपहर से पहले दाढ़ी वाड़ी थी, उसमें पूरा टर्बन एंड मंकी इज ऑन माय शोल्डर्स, आई एम इन पर्टिकुलर मार्केट. और कट टू दोपहर के बाद क्लीन शेव करने के बाद मैंने एक्सेंट चेंज किया, आई यूज सम पख्तू एक्सेंट एंड ऑल, and even the editor of the film couldn't recognize it's the same person. So us then there was a John Abraham, Varun Dhawan and Jacqueline Fernandez set pe the, and director Rohit Dhawan or DOP, everybody was praising, yaar they were happy. That was a mere liye ek bahut bada morale booster tha ki like they invited me over. Who was the actor? Because pehle kar raha ek din pehle tak I was a stranger for them. Next day I was sitting with them just because of the same ki unhein mera kaam acha laga tha. Our, in fact, John Abraham said, like, he gave me his number and said, like, whenever you come to Mumbai, come over and meet me. I'm making some films and all. Humne ek film banayi nahi uske baad, but that was an appreciation for me. I felt good about it. Aur Mani sir ke saath maine ek Mani Ratnam sir ke saath film ki thi, to Hyderabad mein hamara sequence chal raha tha. To I just, because of one expression, he said, like, this is good. He's a good actor. I didn't know maine kya kiya. I was just in that character, and there was a profile shot of mine. और छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपको मोराल, आपका मोराल बूस्ट करती हैं. और कोई भी पूछता है कि कौन सा रोल आपको ज़्यादा अच्छा लगा, कौन सी फिल्म आपको ज़्यादा अच्छी लगी, आई वुड से एज अ पेरेंट कोई आप ये नहीं बता सकते हो कि मेरा ये बच्चा ज़्यादा प्यारा है, ये बच्चा ज़्यादा प्यारा नहीं है. इट्स लाइक माई किड्स, नो इट्स लाइक हर, चाहे मेरा एक सीन है फिल्म में, चाहे थ्रू आउट द फिल्म, जैसे कि केसरी में आई वॉज द मेन विलन, तो हर रोल मेरे लिए इम्पॉर्टेंट रहा है, मुझे सीखने को मिला है, मुझे पहचान दी है किसी हद तक. और केसरी अगेन, दैट इज़ वन इम्पॉर्टेंट फिल्म ऑफ माय करियर. व्हेन आई वाज इंट्रोड्यूस्ड टू अर्जुन कपूर इन पानीपत, अर्जुन आशुतोष गोवारी का सर ने मुझे इंट्रोड्यूस किया एंड सेड लाइक यस आई हैव सीन हिम इन केसरी व्हिच वाज गुड फॉर मी. बिकॉज़ सी एज एन आउटसाइडर, व्हाइल सम पीपल फ्रॉम केसरी की वजह से फ्रेटर्निटी के अंदर काफ़ी लोगों ने पहचाना, बजरंगी बाजान ने आम पहचान दी, मुन्नी के अब्बा के नाम से आज भी काफ़ी सारे लोग पहचानते हैं. अभी आजकल मास्क में हैं तो पीपल स्टिल रिकग्नाइज यू. इसी तक मुजरंगी बाजार से लेके ऐसे इज द सेम भाई. कल भी ऐसे वाका हुआ, वो शॉपिंग सम हुआ है, गर्ल ऑन द काउंटर से लाइक आपको मैं जानती हूँ लेकिन कहाँ मुझे पता नहीं. द अदर गर्ल, परसों के इंसिडेंट है कि आई वॉज गोइंग फॉर माई वैक्सीन, लाइक ये मुन्नी के पापा ही है ना, आए हुए हैं. बट इट्स गुड, यू नो, यू फील गुड अबाउट इट. आई रिमेंबर आई वॉज शूटिंग इन जोधपुर फॉर अ फिल्म, गाँव के बच्चे आए 250. दे डिडंट वॉन्ट सेल्फी और फोटो, दे वॉन्टेड ऑटोग्राफ. तो मैं बैठा रहा आधा घंटा, ड्राइवर खड़ा रहा मेरे लिए. फिर किसी ने कहा कि एडी आस्क मी, आपको क्या लगता है, इट्स गुड हियर, व्हाई नॉट, this is why we chose this profession, right? So it's always good, it gives you that different high, aapka morale boost hota hai is cheez se, gives fun and identity, absolutely, you know, because theater mein khaas taur pe jab aapko taali milti hai life, and that gives you a completely different high, that is enough for ab to uske liye agar khana bhi nahi milega tension nahi hai, because that is why kalakar ko taali chahiye. Right.
अब दो मूवीज और आ रही है, लिहाफ और शेरशाह. शेरशाह यू हैव रोल इन बोथ ऑफ द मूवीज, तो क्या रोल है आपके इनमें और व्हाट आर दिस मूवीज ऑल अबाउट? लिहाफ, थोड़ा सा जी रिव्यू कर दे जी जी दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल, ऑडियंस सुनेंगे और उसी हिसाब से चूज करेंगे वेदर दे वांट टू वॉच इट और वॉच नॉट. इट और नॉट. एज फार एज आई एम कंसर्न, मेरे लिए दोनों एक पोल्स अपार्ट रोल्स हैं. वन इज कम्प्लीटली पॉजिटिव, विच इज लिहाफ. ये कहानी इसमत चुगताई की है, और इसमत चुगताई और मंटो पे केसेस हुए थे अपने टाइम पे. वाज लाइक अर्ली प्री इंडिपेंडेंस, और लाहौर मंटो और उस पर काफ़ी सारे केसेस चले थे. लिहाफ के लिए इसमत चुगताई पे केस हुआ था, और खोल दो के लिए मंटो पे केस हुआ था, और उनकी काफ़ी चलता रहता था, उन पे रिट चलती रहती थी. और ये कहानी, आई एम प्लेइंग द कैरेक्टर ऑफ नवाब इन अ फिल्म, और इट्स वन ऑफ माई लीडिंग कैरेक्टर्स, लीडिंग रोल्स. और मेरे जो वन ऑफ द फाइनेस्ट परफॉर्मेंसेज, आई वुड से, आई वोंट से द बेस्ट, बट इट इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट परफॉर्मेंसेज. आई वुड स्टिल, देर इज स्टिल रूम फॉर यू नो इम्प्रूवमेंट. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आता है, सब सीखना बहुत है अभी भी. बट आया, यस, ऑडियंस के लिए ये है कि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि लोग कैसे एक टाइप कास्ट वाला होता है ना, कि यार सिमिलर रोल मिलते हैं आपको, यू आर ऑलवेज नेगेटिव, यू आर ऑलवेज पाकिस्तानी, यू आर ऑलवेज हैव दैट गन इन योर हैंड. सी, सर्वाइवल के लिए काफ़ी चीज़ें इंसान को करनी पड़ती हैं. बींग एन आउटसाइडर, यू जस्ट कॉन्ट से नो टू एवरी थिंग, यू जस्ट हैव टू एक्सेप्ट यू सर्टन. नॉट टू एनी थिंग. नहीं नहीं बिल्कुल, बिकॉज सी आई वुड से कि मैंने इतना सेक्रीफाइस किया, और वहाँ पहुँचने के लिए काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं कि एक रोल मिल जाए किसी तरीके से. और अभी मैंने एक कास्टिंग डायरेक्टर का सुना था कि लाइक इफ़ यू आर बींग रिपीटेड फॉर समथिंग, दैट मीन्स कहीं ना कहीं आपने वो काम किसी हद तक ठीक किया है. दैट्स वाई पीपल आर रिपीटिंग यू फॉर द सेम. बट देर वॉज अ टाइम वैन आई ऑल्सो वॉन्टेड टू चेंज द इमेज एंड से नो टू पर्टिकुलर काइंड ऑफ रोल्स, बट बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, बिकॉज ऑफ पैंडेमिक, एवरीथिंग स्टॉप्ड. एंड यू कॉन्ट चूज, यू कॉन्ट बी से लाइक आई कॉन्ट से नो टू वन मेनी थिंग्स. डजंट हैव चॉइसेस अराउंड, सो ही हैज एग्जैक्टली, टू इट्स गो ऑल इनटू द अबाउट, रोल या व्हाटएवर बिकॉज सर्वाइवल इज ही इज इम्पॉर्टेंट. डूइंग. यू नो, सर्वाइवल इज इम्पॉर्टेंट, नो मैटर हाउ हार्ड, हाउ बिग यू आर, राइट, यू हैव टू सर्वाइव. You have to survive, and visibility is very important. And Shersha is again a normal, जो मैं roles करता हूँ negative के. Siddharth के साथ मेरी दूसरी film थी after Ayyari, and in Ayyari I was an army officer along with Siddharth Malhotra, Manoj Bajpayee के साथ team में. And in this, he is against me. We are against each other, and we have a fight sequence in the same. Martial arts था हमारा, उसमें एक काफी fight sequence भी हमने की है. That is a biopic of Vikram Batra. 99 कारगिल वॉर की कहानी है, और एक विक्रम बत्रा पे बायोपिक बनाई गई है. एंड इट्स अ वंडरफुल फिल्म. 12th को रिलीज़ हो रही है अमेजॉन प्राइम पे, और लिहाफ रिलीज़ हो रही है 31st of July वुड सेलेक्ट पे. और इसके डायरेक्टर जो हैं वो राहत काजमी हैं. ही इज़ एक्चुअली फ्रॉम पुंछ, J&K से ही हैं वो भी. ही इज़ दी वन ऑफ द प्रोड्यूसर्स ऑल्सो. और ये मेरे साथ, मेरी उनके साथ दूसरी फिल्म थी, और उसके बाद भी हमने काफ़ी फिल्में बनाई हैं. और जो हमने, जो मैंने डायरेक्ट की है फिल्म, उसके साथ भी उनका एसोसिएशन रहा है. एक बेड नंबर 17 नाम की फिल्म मैंने डायरेक्ट की राइट है. डायरेक्ट आपने की है. जी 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 वो रिलीज होगी इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस ईयर. ओके, और वी हैव 3 मूवीज इन दिस ईयर टू वॉच. या देयर आर मेनी मोर, वी देयर आर कैन मेनी सी मोर. यू अभी इनफैक्ट अभी एक वेब सीरीज भी शूट कंप्लीट हुई है. आई वाज पार्ट ऑफ ए मलयालम फिल्म, और अभी उसका टाइम्स ऑफ इंडिया चेन्नई कोची टाइम्स में फ्रंट पेज भी उसकी न्यूज़ आई थी अबाउट मी बीइंग पार्ट ऑफ दैट फिल्म. एक वेब सीरीज़ कंप्लीट हुई है, एक थी बेगम सीरीज पार्ट टू, उसका अभी डबिंग चल रहा है. आई थिंक अगस्त में वो शायद रिलीज़ होगी. और देर आर सम मोर फिल्म्स जो रेडी हैं, रिलीज़ अभी तक नहीं हुई हैं. जो एक एक वेब सीरीज़ है जो हमने बनाई है फंजबाज करके, दैट इज़ कश्मीरी उर्दू मिक्स, जो मैंने खुद लिखी है और डायरेक्ट भी की है. और उसके प्रोड्यूसर राहत साहब है, राहत काजमी, और हुसैन खान भी साथ भी मेरे साथ में हैं, अहमर हैदर हमारे साथ हैं. वे लाइक ग्रुप ऑफ पीपल फ्रॉम J&K आर कमिंग टुगेदर, सो दैट लाइक हम यहाँ की फिल्में बनाएं, दुनिया के सामने लाएं. और कोशिश ये कर रहे हैं कि हम खुद के फंड जनरेट कर लें, या फिर गेट सम फाइनेंसेस, सो दैट लाइक यू नो वी विल बी एबल टू मेक सम कंटेंट, ताकि OTT की वजह से हमें ये स्टेबिलिटी मिली है कि वी कैन सेल आवर फिल्म्स. और कितने भी सारे लोग जो चाहते हैं कि इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, बट दे वांट सम अश्योरेंस. OTT इज़ एन अश्योरेंस, सो आपका पैसा डूबेगा नहीं, क्योंकि फिल्मों की तरह पहले की तरह नहीं था क्या 100 करोड़ लगाने हैं. आज की डेट में वी कैन मेक डिसेंट फिल्म्स इन लैक्स ऑल्सो, ऐसा भी होता है. बिफोर कंक्लूडिंग मैं जानना चाहूँ कि आप बॉलीवुड के 7 साल के करियर में, यू हैव स्टार्टेड फ्रॉम 2014 बॉलीवुड, बॉलीवुड इज नॉट थिएटर एंड ऑल द थिंग्स. 7 साल के करियर में सबसे अच्छा कौन रोल मिला आपको,
इसका जवाब तो मैं पहले दे चुका हूँ, फिर भी हर रोल मेरे लिए बड़ा सेटिस्फाइंग रहा, हर रोल मेरे लिए एक अचीवमेंट रही, हर फिल्म मेरे लिए एक नया स्टेपिंग स्टोन रहा। लेकिन हाँ, बजरंगी भाईजान क्योंकि वो पहली फिल्म थी और उससे पहचान मिली है मुझे, तो वो दिल के बड़े करीब है। और आई एम प्लेइंग ए कश्मीरी इन द फिल्म, अदर साइड ऑफ कश्मीरी बट कश्मीरी, और इट केम नेचुरली टू मी, उसमें लिए ज़्यादा एफर्ट भी नहीं लगाना पड़ा। और हर फिल्म मेरे लिए दिल के करीब है। केसरी भी बहुत नज़दीक है क्योंकि उसने अलग इंडस्ट्री में पहचान दी। दैट वाज माय फर्स्ट मेजर रोल इन द फिल्म इंडस्ट्री। आई वाज द मेन एंटेगनिस्ट, मेन विलन था मैं फिल्म के अंदर, तो वो भी बहुत करीब है दिल के। और लिहाफ अगेन वन ऑफ द, मैं इसमें वन ऑफ द प्रोटैगनिस्ट हूँ, लीड कैरेक्टर्स में हूँ। कश्मीर डेली जो हमने फिल्म बनाई थी यहाँ पे, उसके डायरेक्टर हुसैन साहब हैं एंड मैं उसका एसोसिएट डायरेक्टर भी था, और वही हमने प्रोड्यूस भी खुद से ही की थी वो। और उसमें मैंने लीड प्ले किया है कश्मीरी, और उर्दू में वो फिल्म की है, उसमें भी आई एम प्लेइंग द लीड कैरेक्टर, तो वो भी सेटिस्फाइंग था मेरे लिए क्योंकि वो हमारे लिए एक अलग चैलेंज था। तो देयर आर मेनी रोल्स, कई सारे कश्मीर में भी आपने देखे होंगे, मैनी पीपल मे हैव अप्रोच्ड यू कि हम भी जाना, हम भी जाना चाहते हैं, हम भी वो हीरो बनना चाहते हैं जो हम स्कूल से जो स्कूल में हम बताते थे हीरो बनना है। तो कई सारे लोग ऐसे होंगे, उनको किन चीजों पे फोकस करने की जरूरत है एंड हाउ दे कैन चूज दिस एज ए करियर? मेरा सजेशन उनके लिए सिर्फ एक ही हमेशा से होता है कि प्रिपरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। अपने स्किल्स पे काम करें। योर लुक्स आर गुड, दैट इज अ ब्लेसिंग। आप योर जीन्स आर सच, आप यहाँ पे पैदा हुए हैं तो आपके लुक्स तो अच्छे होंगे ही होंगे, ओके। बट बिसाइड्स दैट, लुक्स के अलावा आपको अपने अपने स्किल्स पे काम करना है। अगर आपको एक्टर बनना है तो आपको अपनी जबान साफ करनी है। योर एक्सेंट शुड बी, योर नो प्रोनाउंसिएशन शुड बी न्यूट्रल, और आपकी जबान साफ होनी चाहिए। आप जो भी जबान बोलें उस जबान का फ्लेवर उसमें आना चाहिए। उर्दू में बात करें, कश्मीरी में बात करें, इंग्लिश में बात करें, हिंदी में बात करें, यह लगना चाहिए कि आप वो जबान बोल रहे हो। टू, यू नीड टू वर्क ऑन योर एक्सप्रेशंस। देर आर माइंड डिफरेंस बिटवीन दीज एक्सप्रेशंस, यू नो, माइक्रो सेकेंड्स में कुछ चीज़ें चेंज होती हैं जस्ट बिकॉज ऑफ एक्सप्रेशंस। यू नीड टू वर्क ऑन योर बॉडी लैंग्वेज। इट्स नॉट ओनली अबाउट यू नो गोइंग टू जिम एंड मसल वगैरह बनाना, दैट इज़ वन एस्पेक्ट ऑफ द सेम। इट्स गुड टू बी फिट, but besides being fit, you need to have that body language. Whatever character you're playing, it should be as so people should connect to that. That means you, he is actually being that character. So wo connectivity zaruri hai. Aur mobile ke time pe hum apni awaaz record kar sakte hain. Apni awaaz ko record karke sunna is a big exercise. Apne videos banana hame chahiye kyunki koi bhi scene, kisi bhi script ka scene, kisi bhi film ka scene utha ke apne andaaz mein bolne ka tarika, एक ही लाइन को, एक ही डायलॉग को अलग अलग तरीके से बोलना, सेम लाइन 5-6 वर्ड्स की आप अलग अलग मूड में अलग अलग तरीके से बोलो, गुस्से में, हैप्पीली, सैड, ताकि वो वेरिएशन जो रस हैं, नौ रस जो कहते हैं इसमें, तो वो आने चाहिए। यू नीड टू अंडरस्टैंड, यू नीड टू लर्न, यू नीड टू आस्क क्वेश्चन, यू नीड टू मीट द राइट पीपल। क्या होता है कि सर मैं एक्टिंग करना चाहता हूँ, मुझे शौक, मेरा बड़ा शौक है और मैं, मुझे चांस चाहिए, बट यार ऐसा चांस नहीं मिलता। दिस इज द मैसेजेस विच आई गेट ऑलवेज इन माई इनबॉक्स कि हमें रोल दो, मुझे पूरा यकीन है कि मैं जस्टिस कर पाऊंगा। बट अगेन, प्रिपरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ऑडिशन को पास करना इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट द कंसेप्ट ऑफ ऑडिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। यू नीड टू टेक योर, अगर आप हर कोई दिन एक वीडियो बनाते हो अपना, एक मिनट का बनाओ, 30 सेकंड का बनाओ, 2 मिनट का बनाओ, दैट इज योर प्रिपरेशन। आपको किसी, ऑफकोर्स अगर इफ यू वॉन्ट टेक इट एज अ प्रोफेशन, पढ़ाई अपने साथ साथ रखो, डोंट कम्प्रोमाइज ऑन योर एजुकेशन, टेक कंसेंट फ्रॉम योर फैमिलीज, मजबूर मत करो फैमिलीज को पैसा देने के लिए। इफ़ यू हैव योर ओन सेविंग्स देन स्पेंड दैट, इफ यू डोंट हैव योर सेविंग्स अर्न इट। अगर आपको पैसा मिलेगा देन यू विल स्पेंड इट, यू विल नॉट वैल्यू इट मच। सो इफ यू आर अर्निंग इट एंड स्पेंडिंग इट देन यू कैन वैल्यू, यू विल वैल्यू इट। और उसी हिसाब से आप चाहे तो, काफ़ी सारे लोग ऐसे बॉम्बे आते हैं कि फैमिली से पैसा मिला चले गए और वहाँ पे पैसा ख़त्म हो जाता है। पैसा ऐसी चीज़ नहीं कि जो ख़त्म नहीं होगा, बट अगर आप अपने शहर में रह के, अपने घर में रह के, घर पे खाना खाते हो, घर पे रहते हो, घर पे सारी चीज़ें आपके हो रही हैं, दिस इज़ द बेस्ट टाइम टू लर्न, दिस इज़ द बेस्ट टाइम टू मीट सम टीचर्स, ज्वाइन सम थिएटर ग्रुप्स। या आज की डेट में ऑनलाइन ही इतने सारे लोग होते हैं, एक दूसरे के साथ सीखो, कोलैबोरेट, लर्न, शूट ऑन योर मोबाइल्स, DSLRs, तो गलतियाँ कर कर करते सीखो। सो दैट लाइक क्या होता है कि द डे यू थिंक लाइक हाउ आई एम प्रिपेयर्ड, यू आर रेडी टू गो, तो आपका वक्त बचेगा,
आपका आपकी हेल्थ जो क्या होता है डिप्रेशन हो जाता है वहाँ पे, बिकॉज आपका रिजेक्शन मिलने के बाद यू फील लाइक यू स्टार्ट डाउटिंग योरसेल्फ. तो उससे बचोगे, आपका पैसा बचेगा, आपका वक्त बचेगा, और सबसे इम्पोर्टेंट यह है कि आपकी मेंटल हेल्थ ठीक रहेगी. क्योंकि अगर आप वापस आओगे तो दिमाग में हमेशा रहोगे कि लाइक देयर समथिंग विच आई लैक, यू माइट नॉट बी एबल टू कॉन्सेंट्रेट ऑन अदर थिंग्स, और आप नई चीज़ें सीख नहीं पाओगे. तो इसीलिए मैं हमेशा इंसिस्ट करता हूँ कि अपने स्किल्स पर काम करें, लुक्स को मेंटेन करें, फिटनेस पर ध्यान दें, और व्हेन यू थिंक यू आर रेडी देन बिस्मिल्लाह. Thank you so much for giving us your time and sharing your experience and your journey from the land where there is not a single cinema to the Bollywood, and you are and becoming one of the prominent actors in the Bollywood from Kashmir. Thank you for giving us your Thank you very much for